देखिए लोगों का काम चेक करें आप, कितने मेहनती लोग हैं कि दरिया के बीच में इन्होंने अपनी फसलें लगाई हुई हैं। क्या बात है यार, क्या बात है। देखिए पुल है, दरिया का एरिया है, मगर इन लोगों को पता नहीं कौन समझाएगा। इन लोगों ने बाज नहीं आना। शुरू दिन से हमें कब्जे की आदत पड़ी हुई है। इधर के मनाजिर दिखा रहे हैं और आम आवाम भी इधर से गुजरते हुए देख रहे हैं कि इधर क्या हालात हैं। ये देखें, अब काम भी चल रहा है। अच्छा ये काम आज चल रहा है, वैसे हैरत वाली बात देखें, इससे पहले इन्होंने इसकी रिपेयरिंग नहीं करनी थी, आज करनी थी रिपेयरिंग। जी दोस्तों, यहाँ से आपको दिखाना था, ये देखें, ये दरिया रावी है और ये कुछ इधर के मनाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूँ सभी खैरियत से होंगे। बहुत ज़्यादा लोगों को कमेंट्स आ रहे थे कि आप दरिया रावी दिखाएं, उधर के मनाजिर दिखाएं। ये आपके सामने हैं, इधर के मनाजिर दिखा रहे हैं और आम आवाम भी इधर से गुजरते हुए देख रहे हैं कि इधर क्या हालात हैं। ये देखें, अब काम भी चल रहा है। अच्छा ये काम आज चल रहा है, वैसे हैरत वाली बात देखें, इससे पहले इन्होंने इसकी रिपेयरिंग नहीं करनी थी, आज करनी थी रिपेयरिंग। आज इनको पता लगा जी मामला ख़राब है, सूरत हाल है जो गमगीन है, तो आज हम इसकी रिपेयरिंग कर लें। माशाल्लाह ये अलमिया है जी हमारे पाकिस्तान का, शुरू दिन से ही ये कुछ अहवाल हैं। ये देखें, इंतज़ामिया भी आई हुई है जी सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए। बाकी हम उधर आपको खड़े होकर भी दिखाते हैं क्या इधर के मनासिर हैं। जी दोस्तों, यहाँ से आपको दिखाना था, ये देखें, ये दरिया रावी है और ये कुछ इधर के मनाजिर हैं और जो गुज़र रहा है वो देख रहा है। जाहिर बात है, खौफ की लहर है तो लोग देखेंगे। ये एरिया है जिधर हम खड़े हुए हैं। तो उकाड़ा न्यूज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी आपने कर लेना है, ठीक है। आपको आगे से भी दिखाते हैं। तारिक साहब उधर वीडियो बना रहे हैं तो मैंने कहा आपको ये एरिया भी दिखा दें, तो आगे जाके दिखाते हैं आपको दूसरा एरिया। लो दोस्तों, ये देख लें आप, आम आवाम इधर जमा है और ये पुलिस वाले जो हैं वो मना भी कर रहे हैं, लोगों को रोक भी रहे हैं कि आप इधर ना खड़े हो। तो तारिक साहब ये देखिए जी, तारिक साहब वीडियो बनाते हुए आ रहे हैं आप लोगों को अलर्ट रखने के लिए और आपको खबर से बाखबर रखने के लिए। ये देखें, तारिक साहब भी वीडियो बना रहे हैं और इधर ये देखें भाई साहब भी खड़े हुए हैं। सुथरा पंजाब वाले भी अपना काम अच्छे से कर रहे हैं और दूसरी तरफ ये देखें जी, अब तक वाले भी आप पहुँचे हैं। ये इंटरव्यू चल रहे हैं, पहले काफ़ी लोग इधर खड़े हुए थे। बाकी ये देखिए लोगों ने फसलें, देखिए लोगों का काम चेक करें आप, कितने मेहनती लोग हैं कि दरिया के बीच में इन्होंने अपनी फसलें लगाई हुई हैं। क्या बात है यार, क्या बात है। देखिए पुल है, दरिया का एरिया है, मगर इन लोगों को पता नहीं कौन समझाएगा। इन लोगों ने बाज नहीं आना। शुरू दिन से हमें कब्जे की आदत पड़ी हुई है, वो हमने करके रहना है। इंतजामिया मना भी करती है मगर ये लोग पास नहीं आते। ये देखें जी, ये देखें, हर बंदे ने जरूरी समझा हुआ इधर वीडियो बनाना। ये ले, ये कुछ अहवाल है इधर के, ये देख लें अभी स्क्रीन पर आप। और ये पुलिस के जवान भी खड़े हुए हैं। पुलिस वाले ने पकड़ी हुई थी छड़ी यार, मैंने कहा शायद कोई बकरियां चराने आए हुए हैं इधर, पता नहीं क्यों पकड़ी हुई, समझ से बाहर है। कानून अपने आप को हरकत में तभी समझता है जब किसी पर जुल्म करता है, क्योंकि जुल्मों पर बरीयत की दास्तां रकम करने के लिए इन्होंने समझा कि हमें इसलिए ओहदों पर फाइज किया गया है। ऐसी कोई ना कोई इन्होंने हरकत करनी होती है जिससे लोगों को खौफदारी हो। तो जी टूल प्लाजा आ चुका है जी, आपको सामने टूल प्लाजा। टूल को गुजरने के पर मैं टूल नहीं देने वाला क्योंकि मैं वापस जाने वाला हूँ इधर। तो दोस्तों, आयशा चौधरी साहब आपकी फरमाइश थी, हमने आपको दिखा दिया ये एरिया। और ये देखें जी, ये देखें, ये चेक कर ले, इधर से आपको ताज़ा हो जाएगा। ये देखिए होटल बने हुए हैं जी, लोग मान शान मछलियाँ खा रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। रावी है ना, फिर मछली तो खाएंगे ही। आप लोग भी आए होंगे कभी इधर मछली खाने। ये कुछ अहवाल है इधर के, ये देखिए, ये कुछ मनाजिर जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये दरिया रावी के हैं और ये पुल है दरिया रावी का, आप देख रहे हैं। ये देखें दोस्तों, इन लोगों ने फसलें लगाई हुई थी। अब वो लोग रो रहे होंगे हमें नुकसान हो गया, इतने लाख का हमें ये हो गया। भाईजान, जब आप लोग दरिया के दरमियान में आकर फसलें लगाएंगे
तो फिर दरिया ने जब जारी बात है अपना एरिया तो लेना ही लेना है। ये देखो जी, अब डेट चल रही है, दिखाया जा रहा है। अच्छी बात है जी, मेहनत कर रहे हैं रिपोर्टर और पुलिस के जवान भी मेहनत कर रहे हैं। ये देख लें, ये आपके सामने मनाजिर, लोगों को मना किया जा रहा है मगर लोग नहीं बाज आने वाले। लोग कहते हैं हम यहाँ से खड़े होकर हमने नज़ारे करते हैं। ये देखो जी, ये कुछ नज़ारे, कुछ अहवाल हैं जो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, हम आपको खड़े होकर भी दिखा देते हैं। ये देखो दोस्तों, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपनी नेक तमन्नाओं में, दुआओं में अहले इस्लाम को याद रखें। फिर मुलाकात होती है अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।